तो फ्रेंड, आज हम बात करने वाले हैं किया विकास गाड़ी के बारे में, जो हमारे पास किया विकास आई थी, जैसा हम आपको वीडियो में आगे दिखाएंगे। तो उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी से कि मेरा चैनल है यूट्यूब पे सीवीटी गियर बॉक्स मैकेनिक के नाम से। आप प्लीज़, आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है यूट्यूब पे तो लाइक कमेंट करें। तो अभी आपको मैं बताता हूँ कि ब्लॉग जो होता है ये किस तरह से, किस वजह से टूटता है। पहले ये आप देखो किस तरह से ये ब्लॉक टूटा हुआ है, ये आपको नजर आ रहा करा के। अरे ये रियाद सऊदी अरब में इतना पूरी तरह से कराने का कोई फायदा नहीं है। देखो इसका चैम्बर, ये चैम्बर भी पूरा, ये पूरा फिल्टर की खराब हो गया, टूट चुका है। और ये देखो चला सकती है, ये भी टूट चुका है पूरा। तो अब इसका रीजन क्या है टूटने का? इसका ज्यादातर रीजन टूटने का ये है, एक तो ये गाड़ी जो यहाँ गाड़ी चलती हैं तो ऑफिस होता है, जैसा अपने यहाँ बुकिंग पर गाड़ी चलती है, यहाँ ऑफिस होता है। जैसा अभी मैं गया ऑफिस में, मैं अपने नाम पे ले जाके गाड़ी ले सकता हूँ, महीने के लिए, साल के लिए, 2 दिन के लिए, 1 दिन के लिए, तो हमें आसानी से गाड़ी मिल जाती है। अब हम इसे लेके चले जाएंगे, जाने के बाद में जो है ना, 1 महीने के लिए ले ली मान लो, और गाड़ी को अभी हमें ऑयल, ज़्यादातर यहाँ लोग 5,000 किलोमीटर वाला ऑयल डालते हैं, बहुत से 8,000 वाला भी डालते हैं। अब किसी ने 5 वाला डाला है तो उनने गाड़ी चला दी 10-15, वो देखा ही नहीं। पर इसका जो टूटने का कारण है, यहाँ लोग क्या करते हैं, गाड़ी लेके जाते हैं और उसको जो है ना ओवर स्पीड ज़्यादा करती हैं। अब क्या करेंगे, जैसे बहुत रेस ज़्यादा देंगे, छोड़ेंगे, फिर ज़्यादा देंगे, फिर छोड़ेंगे, यानी कि रोड पे गाड़ी को घुमाते हैं। तो उसी की वजह से ये दोनों चीज़ें कनेक्शन टूट के चैम्बर में पार हुई और सिलेंडर में पार हुई, फिर पिस्टन, क्रैंक सब तहस-नहस हो गया, यानी कि पूरा इंजन। तो आप सब इन चीज़ों का ध्यान रखें और गाड़ी एहतियाती से चलाएं, क्योंकि यहाँ तो जो गाड़ी लेके जाता है उसकी गलती निकाल के उसी के ऊपर ही पूरा कुछ डाल देती हैं। तो फ्रेंड, अगर आप हमारी वीडियो पसंद आए आपको तो कमेंट, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और इसी तरह की मैकेनिक गियर बॉक्स, सीवीटी गियर बॉक्स की वीडियो हम आपके लिए यूट्यूब पर लेकर आते रहेंगे। हम सीवीटी गियर बॉक्स, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, सब तरह की गियर रिपेयर करते हैं, और इंजन भी रिपेयर करते हैं, डीजल के इंजन भी रिपेयर करते हैं। तो अगर सऊदी अरब रियाद के अंदर किसी को अपना सीवीटी गियर बॉक्स हो, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स हो रिपेयर कराना है तो हमसे संपर्क करें, हमें कमेंट करें, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे।